लास्ट पराठा कब खाया था? आई थिंक 2 दिन पहले। और फिर भी ऐसे फिट रहते हैं आप? पराठे से फिटनेस का क्या फर्क है? मन भर के खाओ। नहीं खाओ, देखिए इट्स अ वेरी सिंपल थिंग, आप जो मर्जी खाओ लेकिन एक्सरसाइज 1 घंटा करते रहो हमेशा। 1 घंटे करते हैं रोज आप? हाँ, 1 घंटा करता हूँ मैं। 1 घंटा, कभी 1.25 घंटा हो जाता है, कभी 2 घंटे हो जाते हैं, कभी 40 मिनट, लेकिन 1 घंटा तक तो रहता ही है। डिसिप्लिन बहुत ज्यादा जरूरी होती है पर Yes, I lead a very disciplined life. I like it. And जैसे मुझे पार्टियों में जाने का शौक नहीं है। ये नहीं है कि पार्टी में जाना गलत है, बस शौक नहीं है। मुझे शराब पीने का शौक नहीं है।